हेलो दोस्तों, मैं कैसे आप लोग। मेरा नाम है अर्पित पॉल एंड यू आर वाचिंग फैक्ट भाई यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आप में से कितने लोगों ने बारिश देखी होगी? लगभग हर लोगों, इस पूरी दुनिया के हर लोग ऐसी बारिश बारिश ज़रूर देखे होंगे। बट आज की वीडियो में हम आपसे कुछ ऐसे अजीब-गरीब बारिशों के बारे में बताने वाले हैं जिसको सुन के आप हैरत में पड़ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये बारिश बहुत ही अजीब और गरीब है। ऐसी बारिश आपने कभी नहीं देखी होगी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को बिना किसी देरी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर 1 में आते हैं मछली की बारिश। जी हाँ दोस्तों, बारिश तो सभी लोगों ने देखी होगी, बट कभी मछली की बारिश देखी है? ऐसा एक शहर हाउंडेरस में हर साल होता है। हाउंडेरस में हर साल साइंटिस्टों के इसके पास थोड़ी से साइंटिफिक प्रूफ भी है। वो लोग बोलते हैं कि सामने एक बहुत बड़ा समुद्र होने के कारण ऐसा होता है। जब तूफान आता है तब समुद्र से मछलियाँ उड़ के इस शहर में आ जाती है और लोगों ने इसे मान भी लिया। बट तब सच्चाई सबके सामने आई कि जब हर साल ऐसा होने लगा, हर साल एक फ़िक्स टाइम पे ऐसा होने लगा। साइंटिस्टों के पास अब तक ये जवाब नहीं है कि हर साल एक फ़िक्स टाइम पर मछलियों की बारिश हाउंडियस में कैसे होती है। किसी को नहीं पता इसके बारे में। अगर आपको पता है तो हमें कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। और ऐसी बारिश अगर हम लोगों के यहाँ पे हो तो कितना मज़ा आ जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ पुलिस वाले इस मछलियों को निकाल रहे हैं। हर साल मछलियों की बारिश होने के कारण इस जगह को यहाँ पे एक फेस्टिवल भी मनाया जाता है फिश रेन के जैसे, और बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं इस मछलियों की बारिश को देखने। तो चलिए अगले अजीब गरीब बारिश की तरफ बढ़ते हैं। खून की बारिश। यस फ्रेंड्स, खून की बारिश। आप लोगों ने कई बार मूवीज़ में शायद देखा होगा कि खून की बारिश होती है। ऐसा असली में हो चुका है, और ये और कहीं नहीं बल्कि इंडिया के केरला में हुआ था। केरला और कर्नाटक एक ही जैसा नाम लगता है, इसलिए कंफ्यूज हो जाता हूँ। केरला में ये 2001 को जुलाई से लेकर सितंबर तक हुआ था। सिर्फ लाल रंग की बारिश ही नहीं बल्कि ब्लैक, येलो और ग्रीन की भी बारिश होने लगी वहाँ पे। साइंटिस्टों को आज तक नहीं पता चला कि ऐसा क्यों हुआ, बट साइंटिस्टों ने इसके एक सैंपल कलेक्ट किया और जब उन्होंने जांच किया तो देखा गया कि इसमें कुछ ऑर्गेनिजम्स है जिसका खुद का डीएनए है। कुछ साइंटिस्ट मानते हैं कि एलियन ने ऐसी बारिश करवाई ताकि पृथ्वी पर एलियन का जन्म हो सके, बट हमें तो नहीं पता कि ऐसा कैसे हुआ। ये केरला में 2001 को हुआ था। याद रखिएगा, मैं बहुत रिसर्च करके ये सब बारिशों को ढूंढा। तो यार लाइक ज़रूर करना, और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए दूसरे बारिश की तरफ बढ़। आप में से कितने लोगों ने सुना है कि मीट की बारिश होती है? जी हाँ दोस्तों, ये एक जगह कताकत या फिर कुछ ऐसा ही जगह था, थोड़ा सा कठिन नाम था, कट का या फिर कुछ ऐसा नाम था। उस जगह में मीट की बारिश होने लगी। अचानक से आसमान से कुछ मीट की टुकड़े गिरने लगी। आदमी लोगों ने बाहर जाके देखा तो वहाँ पे बहुत सारी मीट थी। बहुत सारे आदमियों ने मीट लेके रास्ते पे बेचना स्टार्ट कर दिया। बट जब साइंटिस्टों ने इस मीट की जांच की तब ये पता चला कि ये हिरन का मीट है। जी हाँ दोस्तों, हिरन का मीट। और साइंटिस्ट ने आज तक ये पता नहीं लगा पाया कि ये आखिर हुआ कैसे। ये मीट बहुत ही फ्रेश थे, पता नहीं ये कैसे आसमान से गिरे। साइंटिस्टों को यह आज तक नहीं पता चला। एक फिल्म भी है कुछ ऐसी हुई मीट की बारिश से। वो फिल्म बहुत ही अच्छी है। उस फिल्म में भी मीट बॉल्स की बारिश होती थी, बट यहाँ पे तो मीट की बड़ी बड़ी टुकड़ियों की बारिश होने लगी। तो अभी बढ़ते हैं आखिरी अजीब गरीब बारिश की तरफ। आप में से कितने लोगों ने सोचा होगा कि सब अगर पैसों की बारिश होती तो कितने अच्छा रहता। ऐसा हकीकत में हो चुका है।
ऐसा हकीकत में अटलांटिका के अटलांटिका के नहीं, अमेरिका की एक जगह एटलांटा में हो चुका है ऐसा चीज़। जी हाँ दोस्तों, अजीब है ये पैसों की बारिश। बट ये पैसों की बारिश कैसे हुई आज तक साइंटिस्टों को नहीं पता चला। मेरे पास एक छोटी सी वीडियो है, वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। फ्रेंड्स ये देखिए, यहाँ पे पैसों की बारिश होने लगी थी। कुछ समय के लिए ये पैसों की बारिश हुई थी। सब लोग रास्ते से निकल के इन पैसों को कलेक्ट करने में लग गए। बट जो गाड़ी चला रहा था वो पैसे लेने नहीं निकला, पता नहीं क्यों। आप उस वीडियो को वापस देखिए। देख सकते हैं यहाँ पे पैसों की बारिश कैसे हो रही थी। सब लोग, जो आप ज़मीन पर कुछ गिरा हुआ आप देख पा रहे हैं, वो पैसे थे और सब लोग उस पैसों को कलेक्ट करने में लगे हुए थे। सब लोग इस पैसों को कलेक्ट करने में लगे हुए थे, लेकिन सिर्फ जो रिकॉर्ड कर रहा था उन्हें पैसों की परवाह नहीं थी। हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और हमारे लोगों के चैनल फैक्ट भाई को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और मैं ऐसे ही मिस्टीरियस चीज़ों के बारे में वीडियोस लाता रहता हूँ, और साइंस के बारे में भी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत रिसर्च करने के बाद इन सब जगहों का बारे में पता लग पाया है। तो प्लीज़ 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 इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और इस ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब तो और भी ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको किस टॉपिक के बारे में वीडियो चाहिए। हम वैसे ही वीडियोस आपके लोगों के लिए लाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड जय हिंद।